તો ગાંધીનગરથી જવાનોને ફ્લેગ ઓફ આપ્યા બાદ ગુજરાતના જીએસટીવી સાથેની ખાસ વાતચીતમાં નેવી એડમિરલે જણાવ્યું કે આવનાર સમયમાં વધુને વધુ શિક્ષિત યુવાઓ નેવી સાથે જોડાય અને પોતાનું ઉજ્જવળ ભવિષ્ય બનાવે ભારતીય દરિયાઈ સેનાએ સુરક્ષા કરતી ભારતીય નૌસેનાની વાલસુરાને સેવન્ટી ફાઈવ વર્ષ પૂરા થયા છે ને તેની યાદમાં જામનગરથી લઈ અને જે વિશાખાપટ્ટનમ સુધીની એક રેલીનું આયોજન કરવામાં આવ્યું છે તેના ઉપર ખાસ વાત કરવા સાથે આપણી સાથે ગુજરાત એડમિરલ આપણી સાથે છે સર સ્વાગત છે આપકા જીએસટીવી મેં થેન્ક યુ કિસ તરહ કા પૂરા આયોજન હે કિતને લોગ ઓર કિતની ગાડીઓ મેં પૂરા આયોજન કે અગર ઇસકી મેઇન વજહ ક્યા ક્યુ ઇસ આયોજન કી નેવી કો જરૂરત પડી દેખીએ જૈસે આપને અભી બતાયા कि प्लेटिनम जुबली आई एन जो हमारा प्रीमियर इस्टेब्लिशमेंट है जामनगर में उसकी सेलिब्रेशन के ओकेजन पे हमने ये सोचा कि हमारे जो चौदह ऑफिसर और सेलर्स पाँच गाड़ियों में एक जर्नी में बाग कर रहे हैं जहाँ से वो हर विलेज और स्कूल बच्चों के साथ जाके इंटरेक्ट करेंगे और वहाँ पे उन लोगों को बताएंगे कि भारतीय नौसेना देश की सेवा के लिए क्या कर रही है क्योंकि हमारे जो स्कूल के बच्चे हैं और गांव में जो लोग हैं उनको थोड़ी बहुत जानकारी है लेकिन पूरी जानकारी नहीं है और वहाँ पे जब जाएंगे लोगों से इंटरेक्ट करेंगे वो बताएंगे कि क्या हो रहा है तो जितनी उनकी जिज्ञासा होगी और जो प्रोत्साहित होंगे अपने देश की सेवा में जो लोग ज्वाइन करना चाहते हैं नेवी में ये सब सहूलत होगी खास करके अगर बात की जाए तो बच्चों में नेवी के बारे में जानने की बहुत उत्सुकता होती है तो आने वाले दिनों में नेवी में कितनी ज़्यादा से ज़्यादा जो पढ़े लिखे बच्चे उनके लिए कितनी ज़्यादा वैकेंसीज होगी और उनका फ्यूचर क्या होगा नेवी में आने वाले दिनों में फ्यूचर तो आप देख ही रहे हैं नेवी और आर्म फोर्सेज ज्वाइन करने में फ्यूचर बहुत ब्राइट है और ये एक मौका है देश की सेवा के लिए और एक बहुत ही अच्छा करियर है अभी जैसे आज सुबह भी हमारे लोगों ने बताया कि जो उन्होंने राजकोट में स्कूल में इंटरेक्ट किया बहुत सारे बच्चों ने क्वेश्चंस पूछे और बहुत सारी उन लोगों ने ई एक्सचेंज किए अपने कॉन्टैक्ट पॉइंट्स एक्सचेंज किए क्योंकि सब में वो जिज्ञासा है कि वो देश के लिए आर्म फोसेज ज्वाइन करें भारतीय नौसेना ज्वाइन करें और ये एक मौका है जहाँ पे लोग खुद जाके उनके सारे क्वेश्चंस वहीं पे आके आंसर कर रहे हैं तो एक मौका है जिससे कि लोग